हेलो दोस्तों, आज आप लोगों को बताने वाले हैं कि Redmi 11C 5G में आप अगर रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो कैसे कर पाओगे। तो इस वीडियो को पूरा देखना, आपको जरूर समझ में आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पे लिखा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे रिंगटोन लिखा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आप यहाँ से चेंज कर पाओगे, जो आपको अच्छी लगे वो आप चेंज कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद बैक आ जाना है। यहाँ पे जो रिंगटोन की वॉल्यूम होती है जोर धीरा कर सकते हो। ठीक है, आप लोग इस तरीके से रिंगटोन चेंज कर पाओगे Redmi 11C 5G में मोबाइल में। आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।